Come on kids, let's step into a world unknown. मैं तोता हूँ, मैं तोता हूँ, तेरी फकलाहट रात के अंधेरे में चमकता है तेरे। बारिश पूछता है तोता मैं कौन हूँ, तोता जवाब देता है तुम बदतमीज हो, तुम मुझे गाने नहीं देते। और तोता दोबारा गाना शुरू कर देता है। सुर्ख का मतलब है रुक जाना, सबसे का मतलब लब है जाना। पहले रंग का मतलब इंतजार करे, चाहे आप सस्तुता। जब रोशनी सुर्ख होती है तुम्हें रुकना चाहिए निशाने का। उस वक्त तक इंतजार करें जब तक ये सब सा हो जाए, फिर तुम जाओ और सब कुछ देखा जाएगा। सुर्ख का मतलब है रुक जाना, सबसे का मतलब लब है जाना। पहले रंग का मतलब इंतजार करें, चाहे आप सस्त हो। सब मिलकर सीखते हैं, खुशी से कहते हैं मैं तोता हूँ, मैं तोता हूँ। तेरी फकलाहट रात के अंधेरे में चमकता है। बारिश मुस्कुराता है और फिर कहता है तोता मत गाना। तोता कदरे नाराज और शरारती होकर कहता है तुम अक्सर तुम मुझे गाने नहीं देते। बारिश फिर तोते से पूछता है तुम्हें ये गाना किसने सिखाया। तोता फिर से गाने नहीं देते बारिश फिर तोते से पूछता है तुम्हें ये गाना किसने सिखाया। तोता फिर से गाना शुरू कर देता है। खास रोशनी चमक रही है, आहिस्ता करे और इंतजार करने की देर करे। ये एक इशारा है साफ और सच, आपके लिए रहनुमाई करने में मदद करता है। और फिर खुशी से कहता है बारिश ने मुझे गाना सिखाया। बारिश उच्च है लेकिन तुम बदतमीज हो। बारिश मुस्कुराया ओ वाकई क्या ऐसा है। बारिश ठीक है चलो मिलकर गाना खत्म करते हैं। तोता जोशो खरोश से आगे बढ़ता है। मैं तोता हूँ, मैं तोता हूँ, तेरी फकला है रात के अंधेरे में चमकता है। सुर्ख का मतलब है रुक जाना। Thank you for watching the video. My dear children, you are all my friends, so please subscribe to my channel.